होप तो आवाज अच्छी आ रही हो। होप तो आवाज अच्छी आ रही हो। बिल्कुल भी हवा की ज्यादा ना आ रही हो। कहाँ पे रुके हो? कहीं पे रुकते हैं? कहीं पे रुकते हैं? तू आगे निकले हुए ना बोलते ठीक है कहीं ढूंढने के लिए रोक ले। ऐसी भूखा भगा रहा है मनाली पहुंच नहीं वाले। अब देखते हैं ना इसमें कितना क्या आ रहा है। अच्छा कितना खा जाएगा? यहाँ पर हमने राजू ढाबे पर रोक दी है गाड़ी। ये यहाँ के खाना बहुत महंगे देते हैं। कैसा है? ये लेकिन फट रही है। अरे उसी में तो फटेगी। बता स्प्लेंडर आ रही है? हाँ आ रहा है। वो ये गई पल्सर गई। एंगल कर। हाँ ठीक है ये वाला थोड़ा नीचे कर कैमरा। ठीक है मतलब धूप आ रही है रुक जा। हाँ आप दिख रहा है चाबी से मतलब मीटर दिखना चाहिए बस। ना आप ठीक है देख। हाँ आप ठीक है। गाड़ी का दिखाइए। सीधे देखता रहा तू कैमरा तेरे पे ही है। हाँ आप सही है। हल्का सा यार वो भी आनी चाहिए रोड का और अंगूठा हटा सारे यार गई थी हमारे बगल से अभी। माइक मेरे को लगता है सही लगा है। बाकी मैं घर जाके देखूंगा कि क्या आवाज आ रही है। या फिर ऐप में नहीं चल पा रही होगी। कैसे? तो उसके मिनट के हिसाब से। हाँ खाली 2-2 मिनट की बन रही थी। भी और रोड भी। मेरे को बस रोड थोड़ा कितना दिख रहा है। ओ वैसे क्या बवाल है। चलते हैं फिर घर। चलो हम घूम आए मनाली। राजू ढाबा। बहुत मेहनत लगती है गाइस एक वीडियो बनाने में। सामने एक लड़की खड़ी है। हम नहीं दे पाएंगे हम 2 ही हैं। और इसमें 4 जनों की जगह है। सबसे बड़ी बात। हाँ अपनी गान छोड़ के सबकी गान दिखा रहे हम। अंकल गलत आ रहे हो आप। वीडियो बना ली है। पूरा प्रूफ दे दूंगा वीडियो को भी।
ये बांध पे है हम। तेरे में फटी फटी आ रही है। हाँ यार गांडी फटी फटी है हाँ क्या पता डंडी का क्या था। सर पे लगा लिया तो अजीब ही लगेगा। सारा कवर होगा मेरे घुटने भी। ऐसे गियर मारता है। अच्छा ये हाँ आ रहा हूँ। वो जुड़ी हुई थी नकूसा थी। नकूसा अगर वीडियो में आके देखी हो नकूसा ही थी। लग गई एक एथलेट वाला हमारा पीछा कर रहा है रणबीर का। पीछे भी कैमरा लगा फोन में देख कर लादी पिछली मेरे को तो मुड़ने की जरूरत नहीं है। एक ही बंदा मुड़ ली ना। अच्छा मस्त था पतला तो रोड दिखा रहा है। हट जाओ अंकल नहीं भैया है ये। कमेंटी का रोक रहा हूँ अंधा हूँ बैंकर कैमरे में देख रहा हूँ। ये फोन में देखते देखते कैसे बता रहा है। तो गांड मुंडी देख। ये फोन में देखते देखते कैसे बता रहा है। प्रोजेक्टर लगा है। प्रोजेक्ट अरे हो तो नीचे ब्रेकर है। ब्रेकर होगी तो इज्जत करो। दिख नहीं जाता जाना पड़ेगा। पिक्चर है फिर ऑफिस जाना पड़ेगा। आ गए हम दुकान की तरफ। ये छोटी बीड़ी क्या कर रही है यार। छोटी बीड़ी